बिल्ली का बेटा बीमार हो जाता है। बिल्ली दौड़कर डॉक्टर को बुलाकर लाती है। डॉक्टर बिल्ली के बेटा को जांच करता है और दवा के लिए पैसे मांगता है। पैसे कमाने के लिए बिल्ली मेहनत करने लगती है। वह कबाड़ बिनती है, जूते पॉलिश करती है, लोगों के घरों में काम करती है और पेंट भी करती है। इस तरह वह पैसे जुटाती है और अपनी बेटे के लिए दवा खरीद कर लाती है। फिर वह अपनी बेटा को दवा खिलाती है और कुछ ही दिनों में उसका बेटा ठीक हो जाता है। फिर बिल्ली का बेटा रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किए।